भाई कसम से इन लड़कियों से जब चूत की कह दो ना मादर चूत, तब ये इतना भाव दिखाती हैं और साथ में इंस्टाग्राम पर भी हकती है। अब इसी को देखो, इस मादर चूत से मैंने चूती की तो कहा था, कुछ गलत कहा था क्या? और ये अब इंस्टाग्राम पर ऐसी, सॉरी, ये वीडियो में ऐसी माँ चोद रही है शॉर्ट पर, तुम खुद ही देखो। जो मैं घूमूं तेरे पीछे इतना आम नहीं हूँ, और जो तू यूज करे मुझे इंस्टाग्राम नहीं हूँ। नहीं मादरचोद, तू इतनी आम नहीं है, तू मादरचोद मियां खलीफा है। अगर होती ना तो आज ये सब नौबत ही नहीं आती। और क्या कह रही है कि तू मेरा यूज करे, इंस्टाग्राम नहीं हूँ। बहनचोद, तुम इंस्टाग्राम तो तेरे से अच्छा है, कम से कम कुछ ना कुछ दे तो देता है। मादरचोद, तुझसे एक चूत नहीं बन रही और इसी पर हवे और रही है बहन की लौड़ी। अगर मिल गई ना तेरी माँ चोद दूंगा मैं। और तुम लाइक और सब्सक्राइब कर दो यार, कितना कहलवाओगे, प्लीज यार कर दो। चलो बाय।